लुक एट दिस, यह है रैकून डॉग, जिसे तनुकी के नाम से जाना जाता है। रैकून डॉग वास्तव में रैकून नहीं होता है, यह कैनिड फैमिली से बिलोंग करता है, जो क्लोजली रिलेटेड होता है डॉग्स, वुल्व्स, फॉक्सेस। यह ईस्ट एशिया के नेटिव या मूल निवासी होते हैं। यह जीव अपने यूनिक अपीयरेंस और बिहेवियर के कारण हाल ही के वर्षों में लोकप्रिय हो गया। शॉर्ट लेग, स्टॉक बॉडी, आंखों के चारों ओर डिस्टिंक्ट मार्क लाइन मार्किंग होती है। रैकून की तरह अपनी नुकीले पंजों के कारण यह आसानी से पैरों पर चढ़ सकती है।